क्यों चलती है पवन, क्यों झूमे है गगन। पवन चलती है क्योंकि डिफरेंस इन विंड प्रेशर। द विंड इज ऑलवेज ब्लोइंग फ्रॉम द हाई प्रेशर टू द लो प्रेशर। तो विंड प्रेशर क्यों क्रिएट होता है? विंड प्रेशर क्रिएट बिकॉज ऑफ द अनइवन हीटिंग सरफेस ऑफ द अर्थ। जब अर्थ का सरफेस हीट होता है तब लोअर डेंस पार्टिकल ऊपर जाते हैं और हाई डेंस पार्टिकल नीचे रहते हैं। दोनों में प्रेशर डिफरेंस क्रिएट होता है, इसीलिए ही पवन चलती है। थैंक यू।